70 के दशक में एक यंग मलयाली लड़का केरल से मुंबई आता है। इस लड़के का नाम था राजन नायर। राजन उस लड़की के प्यार में इतना खो चुका था कि वो उस लड़की के लिए कुछ भी कर सकता था। उसी दिन रात को वो अपने ऑफिस पहुंचा और उसके ऑफिस के अंदर रखी हुई एकमेव कीमती चीज उसने चुरा ली। वो चीज थी टाइपराइटर। जेल में राजन की जिंदगी बदल गई। क्रिमिनल्स के साथ रहकर उसने अपराध की दुनिया के सारे पैतरे सीख लिए। जेल से निकलने के बाद राजन ने ईमानदारी की जिंदगी को गुड बाय बोल दिया और क्रिमिनल लाइफ की शुरुआत कर दी। राजन ने उस गैंग का नाम रखा गोल्डन गैंग। राजन नायर की गर्लफ्रेंड का और अब्दुल कुंजू का धीरे धीरे मिलना जुलना बढ़ने लगा। धीरे धीरे वो दोनों एक दूसरे को पसंद भी करने लगे। अब्दुल कुंजू ने अपना अलग से गैंग शुरू कर दिया। ये सब देखकर राजन नायर बौखला गया था। उसने अब्दुल कुंजू को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मान लिया था और अब दोनों गुटों के अंदर गैंग वॉर शुरू हो चुकी थी। राजन नायर को पता चला कि उसकी लॉन्ग टाइम गर्लफ्रेंड ने अब्दुल कुंजू के साथ शादी कर ली है। ये बात सुनकर राजन नायर टूट गया। दोस्तों, राजन नायर की कहानी एक आशिक की कहानी है। एक मासूम सा मलयाली लड़का किस तरह से डॉन बना, इसकी ये कहानी है। इसका फर्स्ट पार्ट, इस कहानी का पहला पार्ट पब्लिश हो चुका है। अगर आपने इन केस देखा नहीं होगा तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दी है। जब बड़े राजन ने यानी कि राजन नायर ने यह सुना कि उसकी लॉन्ग टाइम गर्लफ्रेंड ने अब्दुल कुंजू के साथ उसके सबसे बड़े दुश्मन के साथ शादी कर ली है, तब बड़े राजन का अब्दुल कुंजू के प्रति गुस्सा 7वें आसमान पर चढ़ गया था। ऐसे में ही अब्दुल कुंजू को नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के अंडर पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। राजन नायर के लिए यह बहुत बड़ा मौका था। जब अब्दुल कुंजू पुलिस की कस्टडी में था तब राजन नायर के लोगों ने अब्दुल कुंजू के अड्डे पर अटैक किया। उनके लोगों को बुरी तरह से मारा। उतना ही नहीं तो राजन ने अपने कुछ लोग अब्दुल कुंजू के घर पर भी भेजे थे। उद्देश्य ये था कि अब्दुल कुंजू की वाइफ और राजन नायर की पुरानी गर्लफ्रेंड उसको उठा के लेके आने का। लेकिन जब ये लोग अब्दुल कुंजू के घर पे पहुंचे, उस वक्त अब्दुल कुंजू की वाइफ घर पे नहीं थी। ये सारी खबरें अब्दुल कुंजू को जेल में मिल रही थी, लेकिन वो कुछ नहीं कर पा रहा था। उसके हाथ बंधे हुए थे। उसे ये बात समझ में आ गई थी कि जब तक वो पुलिस कस्टडी में रहेगा वो कुछ नहीं कर पाएगा। इस तरफ हर रोज राजन नायर अब्दुल कुंजू के किसी ना किसी आदमी को, किसी ना किसी गैंग मेंबर को खत्म किए जा रहा था। धीरे धीरे अब्दुल कुंजू का गैंग खत्म हो रहा था और अब्दुल कुंजू कुछ भी नहीं कर पा रहा था। इसलिए उसने तय किया कि किसी ना किसी तरीके से वो अब जल्द से जल्द पुलिस कस्टडी से बाहर निकलेगा। उसने कई बार बेल के लिए एप्लीकेशन किया, लेकिन नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के अंडर बेल मिलना बहुत मुश्किल था। एक दिन अब्दुल कुंजू को विक्रोली कोर्ट में जब पुलिस ले जा रही थी, तब उसने पुलिस की आंखों में लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया और वो वहां से भाग निकला। जेल से छूटने के दूसरे ही दिन अब्दुल कुंजू ने राजन नायर को मैसेज भेजा। अब्दुल कुंजू सुलह करना चाहता था। राजन नायर का पूरा गैंग अब्दुल कुंजू के ऊपर फोकस होने की वजह से राजन नायर का भी बहुत सारा नुकसान हो रहा था। उसके जो बाकी के बिजनेसेस थे, जहां से पैसे आते थे, वो भी कम हो चुके थे क्योंकि फोकस ही नहीं था। आखिरकार ये तय हुआ कि दोनों सुलह कर लेंगे। दोनों ने अपने एरियाज बांट लिए, अपने बिजनेसेस बांट लिए और यह तय किया गया कि दोनों गैंग्स एक दूसरे के बीच में टांग नहीं अड़ाएंगे। दोनों गैंग के बीच में सुलह तो हो चुकी थी, लेकिन दिल के अंदर रंजिश अभी बाकी थी। इसी दौरान एक और गैंग वॉर मुंबई में चल रहा था। वो था दाऊद की डी कंपनी और करीम लाला की पठान गैंग के बीच। दोनों गैंग्स बड़े लेवल की थी। दाऊद उभरता हुआ गैंगस्टर था।
पठान गैंग पहले से ही अपना कंट्रोल बनाए बैठी थी और खोना नहीं चाहती थी। इस लड़ाई में पठान गैंग के अमीरजादा और आलमजेब ने दाऊद के बड़े भाई साबिर को मार डाला। दाऊद बौखला गया था, लेकिन कुछ नहीं कर पा रहा था। पठान गैंग दाऊद के मुकाबले बहुत बड़ी और ताकतवर थी। दाऊद को ऐसा कोई चाहिए था जो अमीरजादा और आलमजेब को मार सके, लेकिन ऐसा कोई जिसकी गिनती बड़े गैंग्स में ना होती हो। इसका फायदा यह था कि जो भी गैंग होगा, जो बहुत बड़ा गैंग अगर नहीं होगा तो वो पठान गैंग की नजर में नहीं आएगा और जो काम तय किया गया है वो सक्सेसफुली पूरा होगा। ऐसे में दाऊद ने राजन नायर को मिलने बुलाया। दाऊद की तरफ से इनविटेशन आएगा ये राजन नायर ने कभी सोचा ही नहीं था। दाऊद को वो एक बहुत बड़ा डॉन मानता था। वो दाऊद को मिलने पहुंचा भिंडी बाजार के दाऊद के ऑफिस मुसाफिर खाना में। बड़े राजन के साथ उसके सबसे करीबी 2-3 लोग ही थे। उनमें से एक था छोटा राजन। पहली बार दोनों राजन दाऊद को मिल रहे थे, बड़ा राजन और छोटा राजन। दाऊद को मिलने के बाद दोनों भी दाऊद से बहुत प्रभावित हो चुके थे। उसकी पर्सनालिटी, बोलने का अंदाज, पैसा और पावर, ये सब देखकर उनकी आंखें बड़ी हो चुकी थी। दाऊद ने उनसे अपना गम बांटा। अपने भाई की मौत का बदला वो लेना चाहता था और इस काम में दाऊद ने बड़ा राजन से मदद मांगी। इतना बड़ा गैंगस्टर जब किसी छोटे गैंगस्टर से कोई हेल्प मांग रहा है, मदद मांग रहा है, तो बड़ा राजन भला मना कैसे करता। बड़ा राजन ने आलमजेब और अमीरजादा को मारने की जिम्मेदारी उठा ली। बड़े राजन को पता था कि जो भी आदमी ये काम करेगा वो एक तो पकड़ा जाएगा, एक तो मारा जाएगा, और इसीलिए बड़ा राजन ये काम, अमीरजादा और आलमजेब को मारने का काम, अपने किसी गैंग मेंबर को नहीं देना चाहता था। उसने एक आदमी ढूंढा। उसका नाम था डेविड परदेसी। डेविड परदेसी एक 24 साल का लड़का था जिसकी कोई फैमिली नहीं थी। इस आदमी के कोई सपने नहीं थे, उसमें कोई काबिलियत ही नहीं थी। लोकल ट्रेन में लोगों की जेबें काट काट कर छोटी मोटी चोरियां करके वो अपना काम चलाता था। डेविड परदेसी को तो बंदूक चलाना भी नहीं आता था। उसे मुंबई के नजदीक एक गांव है जिसका नाम है उरन। उरन गांव के अंदर उसे रखा गया और उसे पूरी तरीके से ट्रेनिंग दी जाने लगी। इस तरफ बड़ा राजन कॉन्स्टेंटली मौका ढूंढ रहा था अमीरजादा और आलमजेब को मारने का। ऐसे में ही किसी एक केस के अंदर पुलिस ने अमीरजादा को अरेस्ट कर लिया। बड़ा राजन को यह मौका दिखाई दिया और उसने तय किया कि अमीरजादा को कोर्ट रूम के अंदर ही मार देंगे। फाइनली 6 सितंबर 1983 का दिन फाइनल किया गया। बड़े राजन के सोर्सेस ने उसे कंफर्म टिप दी थी कि 6 सितंबर 1983 के दिन अमीरजादा को पुलिस कोर्ट रूम में ले आएगी। परदेसी को सेशंस कोर्ट लाया गया। साधारण से कपड़े पहनकर परदेसी कोर्ट में घूम रहा था। शर्ट के अंदर उसने अपनी रिवॉल्वर छुपाई हुई थी। अमीरजादा को कोर्ट में लाया गया और जज के सामने खड़ा किया गया। उसके आसपास बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स थे, वकील थे। परदेसी क्लियर शॉट का वेट कर रहा था। कोर्ट कंपाउंड के अंदर एक गाड़ी के अंदर बड़ा राजन और उसके कुछ साथी वेट कर रहे थे। अगर इन केस बाय चांस परदेसी अमीरजादा को मारने के बाद भागने में अगर कामयाब होता है तो उसको गाड़ी में बिठाकर कोर्ट रूम से कहीं दूर ले जाना उनका मकसद था। कोर्ट की हियरिंग पूरी हो चुकी थी, लेकिन अभी भी डेविड परदेसी को अमीरजादा के लिए कोई क्लियर शॉट नहीं मिल रहा था। अगर वो और कुछ मिनट वेट करता तो अमीरजादा पुलिस प्रोटेक्शन के अंदर कोर्ट रूम से बाहर निकल जाता। इसीलिए बिना किसी चीज की परवाह किए परदेसी धीरे धीरे अमीरजादा की तरफ बढ़ने लगा। हियरिंग पूरी हो चुकी थी और इसीलिए कई सारे पुलिस वाले कोर्ट से बाहर जा रहे थे और फाइनली परदेसी को क्लियर शॉट मिल गया था अमीरजादा के लिए। उसने अपनी रिवॉल्वर निकाली।
परदेसी के कपड़े इतने सादे सूदे थे, वो दिखता इतना आम इंसान की तरह था कि रिवॉल्वर निकालने के बाद भी कई सारे पुलिस वालों का उसके सामने ध्यान भी नहीं गया। लोगों को लग ही नहीं रहा था कि ये कोई गैंगस्टर हो सकता है। डेविड परदेसी ने निशाना लगाया और गोली चलाई। गोली अमीरजादा के गले पर लगी और वो नीचे गिर गया। पूरा का पूरा कोर्ट रूम गोली की आवाज से सुन्न हो चुका था। किसी को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि हुआ क्या है। जब परदेसी कोर्ट रूम के बाहर भागने लगा, तब सब इंस्पेक्टर बागवान की नजर परदेसी पर पड़ी। तुरंत सब इंस्पेक्टर बागवान ने अपनी सर्विस रिवॉल्वर निकाली और परदेसी की तरफ फायर किया। गोली लगने की वजह से परदेसी नीचे गिर चुका था, उसका खून बह रहा था। तुरंत बागवान ने आकर परदेसी को पकड़ लिया और नजदीक के जेजे हॉस्पिटल के अंदर वो उन्हें ले गए। आमिरजादा ऑन द स्पॉट खत्म हो चुका था। परदेसी पुलिस की कस्टडी में था, लेकिन परदेसी कोई गैंगस्टर नहीं था, कोई सीजन्ड क्रिमिनल नहीं था। उसने इसके पहले कोई मर्डर नहीं किया हुआ था। पुलिस ने अरेस्ट करने की वजह से डेविड परदेसी बहुत ज्यादा डर गया था। सब इंस्पेक्टर बागवान ने उसे सलाह दी कि वो पुलिस का विटनेस बन जाए। अगर वो ऐसा करता है तो उसकी सजा कम हो सकती है। सब इंस्पेक्टर बागवान की सलाह डेविड परदेसी ने तुरंत मान ली और वो पुलिस का विटनेस बन गया। उसने पूरा कोऑपरेट किया पुलिस को और दाऊद और बड़े राजन का नाम पुलिस को बता दिया। पुलिस ने तुरंत दाऊद और बड़े राजन को गिरफ्तार कर लिया। इस तरफ पठान गैंग में खलबली मची हुई थी। आमिरजादा करीम लाला को बहुत प्यारा था और इसीलिए उसके मरने से पूरे पठान गैंग को शॉक लगा था। कोर्ट में पुलिस प्रोटेक्शन के बीच मर्डर होने की यह पहली घटना थी और इसीलिए वो सारे लोग शॉक में थे। उनको इनिशियली ये लगा कि ये दाऊद का शूटर है, लेकिन बाद में उन्हें पता चला कि ये तो बड़ा राजन का काम है। पठान गैंग के मुकाबले राजन की गोल्डन गैंग बहुत छोटी थी और इसीलिए अब ये बात पठान गैंग के ईगो पर आ चुकी थी। गैंग की साख बचाना जरूरी था। करीम लाला ने तय किया कि पठान गैंग का कोई भी आदमी इस ऑपरेशन में शामिल नहीं होगा। दुश्मन का दुश्मन हमेशा दोस्त होता है। करीम लाला ने अब्दुल कुंजू को मिलने बुलाया और राजन को मारने का काम दिया। अब्दुल कुंजू कई सालों से राजन को मारने का मौका ढूंढ रहा था और यही काम जब उसे पठान गैंग ने दिया और बदले में प्रोटेक्शन और पैसे भी ऑफर किए, तब अब्दुल कुंजू खुशी से पागल हो गया। उसने पठान गैंग को अपना प्लान बताया। उसने कहा कि जिस तरह से अमीरजादा को कोर्ट रूम में मारा गया था, वैसे ही हम भी बड़ा राजन को कोर्ट रूम में ही मारेंगे। इस काम के लिए उसने ऐसा आदमी ढूंढा जिसके ऊपर कभी भी कोई भी शक नहीं कर सकता था और उस आदमी का नाम था चंद्रशेखर सफालिका। चंद्रशेखर एक ऑटो रिक्शा ड्राइवर था। वो घाटकोपर के रीजन में रिक्शा चलाता था, लेकिन वो गोल्डन गैंग से नाराज था क्योंकि गोल्डन गैंग उससे हर हफ्ते 10 रुपये की हफ्ता वसूली करती थी। गोल्डन गैंग का एक आदमी चंद्रशेखर की छोटी बहन को बुरी नजर से देखता था, उसे तंग करता था। चाहकर भी चंद्रशेखर कुछ नहीं कर पा रहा था। ऐसे में उसे बड़ा राजन को मारने का काम भी दिया गया और ऊपर से 50,000 रुपया भी दिया गया। उसने ये सोचा कि चाहे जो हो जाए, बड़ा राजन को तो मारना ही है, लेकिन अगर बड़ा राजन को मारते वक्त अगर वो पकड़ा जाए या मारा जाए तो भी वो अपने परिवार के लिए एक अच्छा खासा पैसा पीछे छोड़ के जाएगा। आखिरकार 30 सितंबर 1983 का दिन तय हुआ। इसी दिन 30 सितंबर के दिन बड़ा राजन की कोर्ट में पेशी थी, लेकिन जानबूझकर ये बात कोर्ट रिकॉर्ड्स में दिखाई नहीं गई थी। ये खबरदारी पुलिस ने ली थी, लेकिन इसकी खबर अब्दुल कुंजू को हो चुकी थी। 30 सितंबर के दिन राजन को कोर्ट में लाया गया, लेकिन इस बार पुलिस ने दुगनी सावधानी बरती थी। बहुत ज्यादा पुलिस वाले राजन को घेर कर खड़े थे। कोर्ट रूम में आने वाले हर इंसान की तलाशी ली जा रही थी। राजन को कोर्ट रूम में मारना
करीब करीब इम्पॉसिबल था। कोर्ट के बाहर कोर्ट कंपाउंड में एक पुलिस की बस खड़ी थी जिसके अंदर राजन को लाया गया था। उसी कोर्ट कंपाउंड के अंदर गेट के नजदीक और पुलिस वैन के नजदीक एक नेवी ऑफिसर चक्कर लगा रहा था। उसके हाथ में एक किताब थी। व्हाइट यूनिफॉर्म और नेवी की कैप पहना हुआ ये आदमी किसी के नजर में नहीं आया, उल्टा पुलिस वाले उससे रिस्पेक्टफुली बात कर रहे थे। वो नेवी ऑफिसर किसी का वेट कर रहा था और कैजुअली वॉक कर रहा था। अब हियरिंग खत्म हुई। खत्म होने के बाद बड़े राजन को पुलिस कोर्ट रूम से बाहर ले आई। सारे पुलिस वाले खुश थे कि कोर्ट रूम के अंदर कोई बवाल नहीं हुआ। राजन को लेकर सारे पुलिस वाले पुलिस वैन की तरफ बढ़े और उसी वक्त वो जो नेवी ऑफिसर था वो बड़े राजन की तरफ बढ़ा। किसी पुलिस वाले ने उसे रोका नहीं, क्योंकि दिखने में तो वो एक नेवी का बहुत बड़ा ऑफिसर लग रहा था। अरे पुलिस छोड़ो, खुद राजन ने भी उसके ऊपर कोई डाउट नहीं किया। राजन के करीब पहुंचते ही उस नेवी ऑफिसर ने अपने हाथ में जो किताब थी उस किताब के अंदर से रिवॉल्वर बाहर निकाली और राजन के ऊपर पॉइंट ब्लैंक रेंज से फायर किया। 4 गोलियां फायर की गई और राजन ऑन द स्पॉट खत्म हो गया। उस नेवी ऑफिसर की यूनिफॉर्म में चंद्रशेखर सफालिका ही था। काम पूरा होने के बाद उसने भागने की कोशिश भी नहीं की और उसने सीधा सीधा पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। केरल से आया हुआ ये मासूम लड़का जो कि अपने प्यार के लिए गैंगस्टर बना था, वो खत्म हो चुका था। क्राइम की दुनिया में एंटर करने का रीजन चाहे जो भी हो, उसका रिजल्ट दर्दनाक ही होता है। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। अगले वीडियो के अंदर, अगले 3 वीडियो की सीरीज के अंदर पूरी डिटेल कहानी बताएंगे छोटा राजन की। ये भी बताएंगे कि अब्दुल कुंजू का आगे क्या हुआ, क्या बड़े राजन की मौत का बदला लिया गया, कैसे छोटा राजन दाऊद का राइट हैंड मैन बन गया। इन सब चीज़ों को जानने के लिए इंतज़ार कीजिए छोटा राजन के ऊपर की हमारी वीडियो सीरीज़ का। और उन वीडियोस का नोटिफिकेशन अगर आपको चाहिए तो आपको याद से चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकॉन दबाना मत भूलना। वीडियो को ज़रूर लाइक करना। धन्यवाद।